शरीर है, शरीर मलमूत्र का घर है, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। ठीक है, जिसका जैसे नियति में पहले ही वही कहता है, किताब होती है। ठीक है, हर एक की आपकी भी किताब बनी हुई है, हमारी भी बनी हुई है। जब हमारा जन्म हुआ, किस उद्देश्य से हुआ, कहाँ तक जाएगी इसकी आयु, हर एक चीज वहां पे ऑलरेडी लिखी जा चुकी है। बात को समझना, वो लिखी जा चुकी है। तो हमें कैसे मरना है वो उसने पहले ही लिख दी है। तो ये सिर्फ एक कारण बन जाता है, एक नाम बन जाता है, क्योंकि उसकी इजाजत के बिना तो पत्ता भी नहीं हिलता है। प्रकृति स्वयं कल्प वृक्ष है, वो देना जानती है ना, तो वो लेना भी जानती है। अगर उसने श्वास दे रखे हैं तो वो कैसे लेगी, वो उसे बहुत अच्छे से पता है। इसलिए कहते हैं कर्म योगी बनो, अपने कर्मों को इतनी सतगति दो कि आपको जब आपकी मृत्यु हो ना, तो मृत्यु भी सुकून से हो।